हेलो एवरीबॉडी, गेट सेट माँ में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले प्लीज रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए। इस एपिसोड में हम बात करेंगे उन सब घरेलू उपाय के बारे में, सब होम रेमेडीज के बारे में जो आप अपने बेबी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं अगर उनको सर्दी या खांसी हो जाए। ये सब जो घरेलू उपाय, ये सब जो होम रेमेडीज हैं बहुत यूजफुल हैं। तो अगर आपके बेबी को कुछ नेजल कंजेशन है, चेस्ट कंजेशन है, खांसी है, जुकाम है, उनका अगर नोज ब्लॉक्ड है या नाक बह रहा है, ये सब रेमेडीज उनके लिए इस्तेमाल हो सकती हैं और उनको थोड़ा आराम दे सकती हैं। 5 साल की उम्र से कम बच्चों को अक्सर सर्दी या खांसी हो जाती है, खास करके अगर सीजन चेंज है, बारिश का मौसम है या एलर्जी का सीजन है या अगर ठंडी का मौसम है, तो उनको बहुत आसानी से सर्दी या खांसी हो जाती है। कॉमन कोल्ड या कॉफ ज्यादातर एक वायरल इन्फेक्शन होती है जो 7 से 15 दिनों में चली जाती है, मगर जितने टाइम के लिए वो रहती है वो बेबी को बहुत पीड़ित करती है, बहुत प्रॉब्लम देती है और वो बहुत डिस्ट्रेस हो जाते हैं और उनको इस समय बहुत सपोर्टिव केयर की जरूरत होती है। अगर बेबी का नाक ब्लॉक्ड है या बेबी का नाक बह रहा है तो वो आराम से सो नहीं पाते, खा नहीं पाते, ब्रेस्ट फीड भी नहीं कर पाते और हम एडल्ट्स के जैसे बेबीज अपना नाक ब्लो भी नहीं कर सकते, अपने आप क्लियर नहीं कर सकते। 3 से 4 साल की उम्र के पहले उनको अपना नाक अपने आप ब्लो करना नहीं आता, तो हमको उनकी मदद करनी पड़ती है उनका नाक क्लियर करने के लिए। अगर आप कुछ घरेलू उपाय यूज करेंगे तो आपके बेबी की चेस्ट कंजेशन या खांसी से उनको रिलीफ मिल सकती है। कुछ घरेलू उपाय से आपका बेबी का जो म्यूकस है वो थिन आउट हो जाएगा, तो वो म्यूकस थिन आउट होके उनकी कंजेशन, नेजल कंजेशन कम हो जाएगी और वो म्यूकस या तो पॉटी के थ्रू निकल जाएगा या आप उनका नाक क्लियर कर सकते हैं, ड्रेन कर सकते हैं इस म्यूकस से। तो चलो अब बात करते हैं ये सब घरेलू उपाय के बारे में। हमने एक बहुत लंबी लिस्ट बनाई है आपके लिए, एक एक्सटेंसिव लिस्ट बनाई है और ये जो घरेलू उपाय की सब सामग्री है, जो सब इंग्रेडिएंट्स है, वो आपको अपने किचन में ही मिलेंगी या अगर आपके किचन में नहीं है तो आपको कोई लोकल किराना शॉप में मिल जाएगी या कोई लोकल मेडिकल स्टोर में भी मिल सकती हैं। तो अब हम इनकी लिस्ट बनाएंगे, इनके सब इंग्रेडिएंट, सब सामग्री भी आपको बताएंगे और कैसे यूज करना है वो भी आपको समझाएंगे। स्टीम इनहेलेशन एक बहुत ही इफेक्टिव मेथड है आपके बेबी के नेजल कंजेशन को कम करने के लिए। ये कोई भी उम्र के बेबी के लिए अप्लाई हो सकता है। अगर आपका बेबी छोटा है तब भी कर सकते हैं, बड़े बच्चों के लिए भी कर सकते हैं और कई पेरेंट्स तो अपने बच्चों के कमरे में एक ह्यूमिडिफायर लगा देते हैं जिससे उनकी नेजल कंजेशन में उनको थोड़ा रिलीफ मिलता है, थोड़ा आराम मिलता है। तो पहले मेथड के बारे में बात करते हैं। ये मेथड बहुत यूजफुल है अगर आपका बेबी छोटा है या बहुत फिजिटी है। इस मेथड में आप अपने बाथरूम की जो खिड़कियां हैं, दरवाजे हैं, उनको अच्छी तरह बंद कर दीजिए और हॉट शावर चला दे बाथरूम में और इस शावर से जो स्टीम अक्यूमुलेट होती है वो पूरे बाथरूम में भर जाएगी और बाथरूम आपका जैसे स्टीम रूम जैसे लगेगा। एक बार स्टीम भर जाए बाथरूम में, आप शावर बंद कर दीजिए, अपने बेबी को अपने गोद में लीजिए और बाथरूम में बैठ जाइए थोड़ी देर के लिए और सांस लीजिए। अपने बेबी को भी दिखाइए कैसे आप सांस ले रहे हैं, स्टीम का सांस ले रहे हैं। ये आप थोड़े से मिनट के लिए कर सकते हैं अपने बेबी के साथ। थोड़ा ध्यान रखिए मगर, क्योंकि जैसी स्टीम बैठती जाती है तो बाथरूम थोड़ा गीला हो सकता है। तो अगर आप उठ रहे हैं और जब बाथरूम के बाहर आते हैं, जब बाथरूम के अंदर आते हैं तो फ्लोर भी थोड़ा गीला हो सकता है और आपका बेबी आपके हाथ में है तो थोड़ा ध्यान से चलिए, आप स्लिप ना हो जाएं और जहां बैठे भी हैं कोई सूखी जगह पर बैठे और आराम से सांस ले। मेथड नंबर 2 यानी कि दूसरा मेथड थोड़े बड़े बच्चों के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। या तो आप एक स्टीमर खरीद सकते हैं अपने नियर बाय मेडिकल शॉप से या एक पतीले में आप पानी बॉईल कर सकते हैं। जैसे पानी को उबाला आता है आप उसको ढक दीजिए और गैस से उठा दीजिए। अब इसके बाद आप उसको एक सुरक्षित जगह, एक सेफ जगह पर रखिए जहां वो गिरे ना और उसके साथ पे बैठिए अपने बेबी के साथ। एक तौलिया डालिए अपने सर के ऊपर, ढक्कन उठाइए वो पतीले से और स्टीम को इनहेल करिए।
यहाँ भी आपको थोड़ा सा कॉशनरी होना पड़ेगा, इसका ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका बेबी इतना पास नहीं है पतीले के कि वो स्टीम से जल जाए, तो उसका ध्यान रखिए। ये भी ध्यान रखिए कि आपका बेबी उसको गलती से हाथ ना लगा दे पतीले को, क्योंकि वो उनको जला सकता है, उनको दर्द हो सकता है। और पानी भी, वो उबलता पानी भी उन पर ना गिरे। अगर आपका बेबी थोड़ा और बड़ा है, अगर आपका बच्चा थोड़ा और बड़ा है, तो आप इस उबलते हुए पानी के पतीले में 1 ड्रॉप यूकलिप्टस ऑयल भी डाल सकते हैं, जिससे उनकी नेजल कंजेशन को आराम मिल सकता है। काढ़ा। अब हम आते हैं काढ़ा पर, जो हमारी मॉम्स की बहुत पुरानी ट्राइड एंड टेस्टेड आयुर्वेदिक रेसिपी है और ये सर्दी और खांसी से बहुत आराम देती है। अगर आपका बेबी 6 से 8 महीने से बड़ा है तो आप उनको काढ़ा दे सकते हैं। और काढ़ा कैसे बनाते हैं? बहुत आसान है। इसके इंग्रेडिएंट्स, इसकी सामग्री हमारे किचन में ही मिलती है। आपको काढ़ा में डालना है थोड़ा सा अदरक, तुलसी के पत्ते, दालचीनी, अजवाइन, जीरा, लौंग, ब्लैक पेपर के सीड्स, काली मिरी के सीड्स, और ये पानी में डालकर बॉईल करें और पानी को रिड्यूस करें। उसके बाद उसको थोड़ा ठंडा होने दें और उसको स्ट्रेन करके रखें। और फिर ये आप अपने बेबी को 1 से 2 चम्मच दे सकते हैं, दिन में 3 से 4 बार। याद रखिए कि हर रोज अपने बेबी के लिए फ्रेश काढ़ा ही बनाएं। शहद और अदरक। शहद और अदरक एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है सोर थ्रोट के लिए। ये हम एज अडल्ट्स भी हम लेते हैं, मगर प्लीज याद रखिए कि ये आप अपने बेबी को नहीं दे सकते जब तक आपका बेबी 1 साल का नहीं हो जाता, क्योंकि 1 साल के पहले बेबी को हनी एडवाइज नहीं है। तो इसको कैसे बनाएं? आप थोड़ा अदरक ले, उसको ग्रेट करें और उसका जूस निकालें और उसको शहद में मिक्स करें और थोड़ा सा गर्म करें, थोड़ा सा वार्म करें और अपने बेबी को दें। ये आप सुबह सुबह अपने बेबी को दे सकते हैं कुछ खाने के पहले, और दिन में भी 2 से 3 बार आप उनको दे सकते हैं। अजवैन सेक। अजवैन सेक एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है, बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय है। अगर आपके बेबी को जुकाम है या उनका नाक बंद है तो ये बहुत ही यूजफुल है। ये आप अपने बेबी को 1 महीने की उम्र से भी दे सकते हैं और इसको करना बहुत आसान है। आप थोड़ा सा अजवैन लीजिए एक तवे पर या कढ़ाई पर और उसको रोस्ट करिए, उसको थोड़ा गर्म करिए, भूनिए उसको जब तक उसका अरोमा नहीं आता, उसकी महक नहीं आती। जैसी उसकी महक आती है, आप उस गरम अजवैन को एक मलमल के कपड़े में बांधे और एक छोटी सी पोटली बना लें। और अब ये पोटली को आराम से अपने बेबी के माथे पर, अपने बेबी के चेस्ट पर, छाती पर, उनकी पीठ पर, उनके हथेलियों पर, उनके पैरों के नीचे हल्के हाथ से मूव करें। एक चीज ध्यान में रखिए कि ये पोटली ज़्यादा गर्म नहीं हो सकती। ये पोटली को एक कंफर्टेबल टेम्परेचर पर, एक वार्म कंफर्टेबल टेम्परेचर पे होना चाहिए, जिसके साथ बेबी भी कंफर्टेबल है। और एक और बात आप कर सकते हैं, आप इस पोटली को अपने बेबी के नाक के नीचे रख सकते हैं, जिससे वो अजवैन के फ्यूम्स को इनहेल कर सकते हैं और वो भी उनको बहुत रिलीफ देगा ब्लॉक नोज से। बेबी को धूप में ले जाना, उनको थोड़ा सनलाइट देना, ये भी एक बहुत ही यूजफुल घरेलू उपाय है। अगर आप अपने बेबी का ब्लॉक नोज ड्रेन आउट करना चाहते हैं, उनको थोड़ा रिलीफ देना चाहते हैं उनके ब्लॉक नोज से, तो ये भी बहुत यूजफुल होता है। इसको करना भी बहुत आसान है। ये आप अपने बेबी के साथ शुरू से कर सकते हैं। जब आपका बेबी थोड़े दिनों का ही है तब भी उनको धूप में लेके जा सकते हैं, मगर ध्यान रखिए कि आप सुबह की धूप में ही उनको लेके जाएं, जब सन इतना हार्श नहीं है और इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो थोड़ा लाइट सन ही होता है, वो उनके लिए काफ़ी है। आप 5 से 10 मिनट अपने बेबी को वो सनलाइट में रखें और ये भी उनका ब्लॉक नोज खोलने में मदद करेगा और उनका म्यूकस ड्रेन आउट में भी उनकी मदद होगी। सेलाइन ड्रॉप्स। सेलाइन ड्रॉप्स बहुत यूजफुल है। अगर आपका बेबी का नोज ब्लॉक्ड है तो ये नाक खोलने में बहुत मदद करते हैं, मगर प्लीज़ आप अपने बेबी के पीडियाट्रिशियन से एक बार बात करें कि आप अपने बेबी को कब सेलाइन ड्रॉप्स दे सकते हैं। उनके कंसल्टेशन पर ही सेलाइन ड्रॉप्स शुरू करें। तो इनको कैसे देते हैं? आप 1 ड्रॉप अपने बेबी के ईच नॉस्ट्रिल में डालें, थोड़ा सा टाइम दें, क्योंकि ये म्यूकस को थिन आउट कर देते हैं और आप साइनसेस भी खोल देते हैं। तो जैसे ही वो थोड़ा म्यूकस लूज हो जाता है, फिर आप एक नेजल एस्पिरेटर से या कोई और तरीके से अपने बेबी का नोज ड्रेन आउट कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। तो ये भी बहुत यूजफुल है।
काफ़ी टाइम अगर बेबी ब्रेस्ट फीड भी कर रहा होता है, क्योंकि अगर बेबी का नोज ब्लॉक्ड है तो वो फीड भी नहीं कर पाते ठीक तरह, तो आप सेलाइन ड्रॉप उनके नोज में डाल सकते हैं कुछ ब्रेस्ट फीडिंग के आधे घंटे पहले। मैं इलम के साथ भी कभी कभी ऐसा ही करती थी अगर उसका नोज ब्लॉक था, और आधे घंटे के बाद फिर वो आराम से फीड भी ले सकते हैं। मगर मैं फिर बोलना चाहूंगी, आप अपने बेबी के पीडियाट्रिशियन के एडवाइस पर ही सेलाइन ड्रॉप शुरू करें। एक बार इसके बारे में उनसे बात करें। बेबी को वार्म लिक्विड्स देना, उनको कुछ गर्म देना, ये भी एक बहुत इफेक्टिव होम रेमेडी है आपके बेबी के लिए। अगर उनको सो थ्रोट है, कोल्ड, कंजेशन, उनको बहुत आराम मिलता है कुछ गर्म पी के। मगर ये आप अपने बेबी को तब ही दे सकते हैं जब आपका बेबी सेमी सॉलिड शुरू करता है, मतलब कि उनको 6 महीने से बड़ा होना चाहिए। आप अपने बेबी को फिर वार्म चिकन सूप दे सकते हैं, या कुछ वेजिटेबल सूप दे सकते हैं, या कुछ गर्म पानी भी दे सकते हैं, जिससे उनको थोड़ा आराम मिलता है कंजेशन से, सो थ्रोट से या कोल्ड से। सूप्स देने का एक और फायदा भी है, क्योंकि काफी टाइम जब बेबीज बीमार होते हैं उनकी एपेटाइट भी ड्रॉप हो जाती है और वो कुछ खाते नहीं है। तो अगर हम उनको सूप्स देते हैं तो उनको अच्छा न्यूट्रिशन भी मिलता है, उनको अच्छी कैलोरीज भी मिलती हैं सूप के साथ, और उनको थोड़ा आराम भी मिलता है सूप्स पी के। गरम हल्दी दूध। गरम हल्दी दूध एक बहुत ही पुरानी इंडियन परंपरा है, जो एडल्ट्स भी पीते हैं, कभी बच्चे भी पीते हैं, और ये बहुत ही इफेक्टिव है सर्दी और खांसी को रोकने के लिए। और काफ़ी मॉम्स इसको प्रिवेंशन की तौर पर भी देते हैं अपने बेबीज़ को। मगर याद रखिए, ये आप अपने बेबीज़ को 1 साल की उम्र के पहले नहीं दे सकते, क्योंकि 1 साल की उम्र के पहले बेबीज़ बस ब्रेस्ट मिल्क पीते हैं या उनको फॉर्मूला अलाउड है, कोई और एनिमल मिल्क नहीं अलाउड। इसको बनाना भी बहुत आसान है। आप 1 कप दूध को बॉईल करें, उसमें 1 चुटकी हल्दी डालें और उसको बॉईल होने दें, फिर उसको ठंडा होने दें, उसको स्ट्रेन करें और आप अपने बेबी को दे सकते हैं। एक बात ध्यान में रखिए, कुछ बेबीज का म्यूकस दूध पीने से बढ़ता है, तो अगर आपके बेबी का म्यूकस बढ़ रहा है, उनको आराम नहीं मिल रहा, तो आप ये हल्दी दूध बंद कर दीजिए। सीतोपलादी। सीतोपलादी एक बहुत ही इफेक्टिव पुरानी आयुर्वेदिक प्रेपरेशन है, जो काफ़ी मॉम्स अपने बेबीज़ के लिए यूज़ करती हैं। अगर उनके बेबी को कोल्ड है, सोर थ्रोट है या कॉफ है, तो ये बहुत ही इफेक्टिव है। मगर इसके डोजेज के बारे में, इसके यूसेज के बारे में और आपको कब देना चाहिए, आप प्लीज़ अपने बेबी के पीडियाट्रिशियन से एक बार कंसल्ट करें और उनके मुताबिक ही सीतोपलादी शुरू करें, उनके एडवाइस के बिना ना करें। ये 2 वर्जन में मिलती है, एक पाउडर वर्जन में भी मिलती है और एक लिक्विड वर्जन में भी मिलती है, और कोई भी मेडिकल शॉप में उपलब्ध है। अगर आप पाउडर वर्जन अपने बेबी को दे रहे हैं तो आप थोड़ा सा वो पाउडर जितना डोजेज देना चाहिए, थोड़ा शहद में मिक्स करके आप अपने बेबी को दे सकते हैं और उनको थोड़ा रिलीफ, उनको थोड़ा आराम मिल सकता है। सरसों के तेल के साथ मसाज, यानी कि मस्टर्ड ऑयल के साथ मसाज, ये भी एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है, घरेलू उपाय है। अगर आपके बेबी को कॉमन कोल्ड या खांसी है या कंजेशन है, ये उनको बहुत आराम देता है। ये आप अपने बेबी के लिए तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपका बेबी 1 से 2 महीने से बड़ा हो जाता है। आप थोड़ा मस्टर्ड ऑयल लें, उसमें थोड़ा अजवाइन डालें, थोड़ा लहसुन डालें और उसको गर्म करें जब तक अजवाइन की महक नहीं आती और लहसुन थोड़ा ब्राउन नहीं होता। एक बार ये हो जाता है तो आप ये तेल को स्ट्रेन करें, इसको थोड़ा ठंडा होने दें और इसके साथ अपने बेबी का आराम से मसाज करें, जेंटली मसाज करें, उनकी छाती पर मसाज करें, पीठ पर, हथेलियों पर, पैरों पर, उनके सर पर भी तेल लगाएं, उनके माथे पर भी तेल लगाएं। और इसके बाद आप 2 चीज़ें कर सकते हैं, या तो आप मसाज के बाद अपने बेबी को थोड़े और कपड़े पहना दें जहाँ भी आपने उनको मसाज करा है, तो उनके जैसे पैरों पर भी आप सॉक्स डाल दें, हाथों पर भी मिटन्स डाल दें थोड़ी देर के लिए और उसके बाद उनको नहलाएं, या एक लंबा मसाज दें आधे घंटे के लिए, 40 मिनट के लिए उनको अच्छी तरह मसाज करें और उसके बाद उनको एक वार्म वाटर बाथ दें। बेबी के सर पर हल्का सा गर्म पानी डालना, इससे आप शॉक ना होइए, ये भी एक बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय है। अगर आपके बेबी का नोज ब्लॉक्ड है, उनका नाक बंद है, तो ये उनको तुरंत आराम देता है। ये आप अपने बेबी के साथ तभी यूज कर सकते हैं जब आपका बेबी 1 महीने से बड़ा है
और अगर आपने तब अपने बेबी को नहलाना शुरू कर दिया है, जो ज्यादातर जब तक बेबी 1 महीने का नहीं होता तब तक हम शुरू नहीं करते, 1 महीने के बाद ही शुरू करते हैं। आपको कैसे करना चाहिए, आप थोड़े हल्के से गर्म पानी के मग्स लीजिए और ध्यान से अपने बेबी के सर पर डालिए और देखिए उनका म्यूकस कैसे थिन आउट होता है और ड्रेन आउट हो जाता है, और फिर आप उनका नाक आराम से साफ भी कर सकते हैं। याद रखिए, अब आपका बेबी का सर गीला है तो उसको अच्छी तरह तौलिए के साथ आराम से सुखाएं। अपने बेबी को एसी में ना रखें और पंखे के नीचे भी ना रखें। यूकेलिप्टस ऑयल भी एक बहुत ही इफेक्टिव घरेलू रेमेडी है, एक बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय है। अगर आपका बेबी का नोज ब्लॉक्ड है तो आपको बस 1 ड्रॉप यूकेलिप्टस ऑयल उनके या तो कपड़ों पर या उनके बेडिंग पर, उनके पिलो पर ड्रॉप करना चाहिए और उनकी नेजल कंजेशन के लिए उनको बहुत हेल्प करता है। हमने ये अपने बेबीज के लिए जब वो 6 महीने के थे उसके बाद ही यूज किया है। आप प्लीज अपने पीडियाट्रिशियन से एक बार बात करें इसको यूज करने के पहले कि आप कब यूज कर सकते हैं और कैसे। इसका 1 ड्रॉप ही बेबी के नाक खोलने के लिए काफी है, और ध्यान रखिए कि ये आप एक कुछ कपड़े पर ही डालें या उनके पिलो पर डालें, उनकी स्किन पर बिल्कुल ना डालें। यूकेलिप्टस ऑयल से उनका नाक खुल जाता है और वो रात को आराम से सो पाते हैं। वेज पिलो का इस्तेमाल भी बहुत ही यूजफुल है, बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है। अगर आपका बेबी का नोज स्टफी है, बंद नाक है या बहता हुआ नाक है और उनको अगर पोस्ट नेजल ड्रिप बहुत तंग कर रही है जिससे उनकी स्लीप में भी प्रॉब्लम आ रही है, उनको सोने में भी प्रॉब्लम आ रही है, और ये आप अपने बेबी के साथ शुरुआत से ही यूज कर सकते हैं। वेज पिलो एक ट्रायंगुलर शेप पिलो होता है जो आपके बेबी को थोड़ा इंक्लाइन पर रखता है तो उनको सोने में आसानी होती है अगर उनका नाक बंद है। या तो आप एक वेज पिलो खरीद सकते हैं मार्केट से, या तो आप बना भी सकते हैं, मगर ध्यान रखिए कि पिलो थोड़ा फर्म होना चाहिए और कंफर्टेबल होना चाहिए बेबी के लिए। रोहिणी ने तो अनुपमा के लिए पहले महीने से वेज पिलो इस्तेमाल किया था और उसको बहुत रिलीफ मिलती थी सोने में। हमने भी इलहम के लिए काफ़ी टाइम ये इस्तेमाल किया है। जब भी उसको कुछ सर्दी होती थी, जब उसको पोस्ट नेजल ड्रिप तंग करती थी तो हम उसके लिए वेज पिलो ही इस्तेमाल करते थे। नेजल एस्पिरेटर, एक अच्छी क्वालिटी का नेजल एस्पिरेटर भी बहुत ही यूजफुल है आपके बेबी के बंद नाक को क्लियर करने के लिए। ये आप अपने बेबी के साथ तब से इस्तेमाल कर सकते हैं जब तक आपका बेबी कुछ महीनों का ही है, मगर प्लीज अपने बेबी के पीडियाट्रिशियन से एक बार बात करें इसके बारे में कि आप कब नेजल एस्पिरेटर शुरू कर सकते हैं। आप या तो इसके साथ सीधा अपने बेबी का नोज क्लियर कर सकते हैं, ड्रेन आउट कर सकते हैं, या एक और तरीका है जो आइडियल तरीका भी है, आप अपने बेबी के नाक में सेलाइन ड्रॉप्स डालें, थोड़ा वेट करें जब तक वो म्यूकस थिन आउट नहीं होता, और फिर नेजल एस्पिरेटर के साथ वो म्यूकस को सक आउट करें, ड्रेन आउट करें। मगर फिर एक बार मैं कहना चाहूंगी आप अपने बेबी के पीडियाट्रिशियन से बात करें कि आप कब अपने बेबी को सेलाइन ड्रॉप्स दे सकते हैं और कब नेजल एस्पिरेटर भी उनके साथ यूज कर सकते हैं। विक्स बेबी रब, अब हम आते हैं विक्स बेबी रब पर, जो आपके बेबी को थोड़ा रिलीफ, थोड़ा सपोर्टिव केयर दे सकता है अगर उनको कोल्ड है, कॉफ है, कंजेशन है। और ये आप अपने बेबी के साथ तभी यूज कर सकते हैं जब आपका बेबी 3 महीने से बड़ा है। आप विक्स के साथ थोड़ा उनको मसाज कर सकते हैं, उनके चेस्ट पर, उनके नेक पर लगा सकते हैं, उनके हाथों पर, उनके पैरों पर, और उनको इसके साथ थोड़ा रिलीफ मिल सकता है। मगर याद रखिए विक्स बेबी रब ही यूज करिए अगर आपको यूज करने का है, और तभी यूज करिए जब आपका बेबी 3 महीने से बड़ा है। इसके साथ ये एपिसोड खत्म हुआ। हम आशा करते हैं कि आपको ये सर्दी और खांसी के घरेलू उपाय, ये सब होम रेमेडीज यूजफुल लगे। इनके साथ साथ आप प्लीज अपने बेबी को और भी प्यार दें, उनको और भी हग्स दें, उनको और भी किसेस दें, क्योंकि जब बेबीज बीमार होते हैं तो उनको इतनी प्रॉब्लम आती है, वो इतने डिस्ट्रेस हो जाते हैं और उनको अपनी मॉमीज और डैडीज की और भी ज़रूरत होती है। प्लीज़ ये एपिसोड को लाइक करें अगर आपको पसंद आया, इसको आगे शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय एंड टेक केयर।